Hello everyone, my name is Priya Mehta and this is my channel Speak and Span Learning. Word of the day is melancholy. Melancholy is an adjective. इसका इस्तेमाल विशेषण के रूप में होता है. Meaning of melancholy is gloomy. Melancholy का हिंदी में अर्थ है निराश या उदास. Synonym for melancholy are sad, sorrowful, mournful and desolate. Antonyms or opposite words for melancholy are cheerful, blissful, glad and delighted. Now let's see how this melancholy word can be used in a sentence. वाक्य प्रयोग से पहले मुझे एक बॉलीवुड की बहुत ही प्रसिद्ध फिल्म याद आ रही है, दैट इज मुन्ना भाई एमबीबीएस. ऐसा तो ये एक कॉमेडी मूवी है, बट इसमें कुछ ऐसे मोमेंट्स हैं जो किसी के भी दिल को छू जाए. सो मेलंकली वर्ड इज यूज्ड इन दैट कॉन्टेक्स्ट एंड द सेंटेंस इज मेनली पैकेज्ड एज कॉमेडी. द मूवी मुन्ना भाई एमबीबीएस हैड सम मेलंकली मोमेंट्स लाइक आनंद भाई रिवाइवल एंड जहीर खान्स डेथ. हिंदी में इसी सेंटेंस को अनुवाद करेंगे. मुख्य रूप से कॉमेडी के रूप में पैक की गई फिल्म मुन्ना भाई एमबीबीएस में आनंद भाई के पुनरुद्धार और जहीर की मृत्यु उदासी के क्षण थे. दिस इज हाउ वी कैन यूज मेलंकली वर्ड इन डिस्क्राइबिंग सिंपल मोमेंट्स. यू कैन ऑल्सो डिस्क्राइब सम मोमेंट्स विच आर सैड और सॉरोफुल टू यू एंड यूज दैट वर्ड मेलंकली. उदासी या सैड वर्ड की जगह हम मेलंकली वर्ड को यूज कर सकते हैं. थैंक यू.